नमस्ते दोस्तों, अनबॉक्सिंग की दुनिया में आपका स्वागत है। आज एक बार फिर लेकर आ गए हैं आपके लिए एक अनबॉक्सिंग। लेकिन आज मैं यहाँ पर क्लियर कर देना चाहता हूँ, जो आज प्रोडक्ट हमने मंगाया है ये हमने खुद की उस पर मंगाया है। कंपनी की तरफ से इसमें कोई वो नहीं है, ना मैं ये रिकमेंड करता हूँ कि ये ब्रांड आप यूज़ में लें विदाउट डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के। आज हमने मंगा लिया जूफेक्स स्पोर्ट कफ सिरप, जो एमिल कंपनी का है और इसमें काफ़ी सारी आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं जो कि आपको लंग्स को क्लीन करने में हेल्पफुल है। जूफेक्स स्पोर्ट सिरप एमिल कंपनी का है, 158 रुपये MRP है। मैं किसी भी तरह से इसको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ किसी के लिए, पर ये मैंने खुद के डॉक्टर से कंसल्ट करके मंगवाया है, तो मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। दोस्तों, अगर आपको ये लाइव अच्छा लगता है, चैनल अच्छा लगता है, वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इससे आपका तो कुछ नहीं जाता है, लेकिन हमारी बहुत मदद हो जाती है। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं एक और नई अनबॉक्सिंग के साथ में।